लव यू टू। ये भाई क्या नाम बताया तूने? दीपक सिंह है? दीपक सिंह। ये रुद्रप्रयाग का गढ़वाली है। हम पौड़ी के हैं, ये रुद्रप्रयाग का है। और हम अपनी फेवरेट जगह से कुछ सेकंड दूर हैं सिर्फ। ये है वो जगह। इसे देख के आपको आहा आनंद आ जाएगा। इस नदी के लिए तो कितनी दूर से आए। ये है और ये हमारा। घुस जाओ जी, पड़ जाओ। सॉरी, हॉल है जहाँ बैठ के हम ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर करते हैं। थोड़ा स्पेस अंदर है और थोड़ा बाहर है। राइट, आप देख सकते हैं मेरे पीछे चेयर्स अरेंज हो रखी हैं। ये मैम है हमारी थकी हुई और ये खाने के लिए तैयार। भी सुबह भी भर के खाया पराठा चाय और अभी फिर चला गया, नहीं था सांस फूल रहा था, आप सब देख रहे थे। और अब कहा है कि अब तो मैं दोबारा जिम करूँगी। तो आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पे ब्लशिंग हो गई है। यहाँ पहुँचते ऋषिकेश आते यहाँ पे सारी थकावट, सारी टेंशन सब दूर हो जाती है। और मैं सबको ये बोलता हूँ कि एक बार एटलीस्ट आना चाहिए, साल में एक ट्रिप यहाँ का जरूर बनाना चाहिए। और आप अगर आते हैं ऋषिकेश तो ये एक ऐसी जगह है, कैंप मैजिक स्टोन, यहाँ पे आके आप स्टे कर सकते हैं। यहाँ पे फैसिलिटी भी अच्छी है, जगह भी ठीक है। यू विल फील लाइक वेरी कंफर्टेबल। जितनी भी थकावट है, जितनी भी टेंशन आपकी सब दूर हो जाएगी। यहाँ के लोगों का बिहेवियर, राइट। तो अभी हमारा लंच आ रहा है और हम लंच खाने वाले हैं। देखते हैं लंच में क्या है, वेट कर रहे हैं। भाई अंदर लगे हुए गरम गरम लाने के लिए। हमारी फरमाइश पे उन्होंने आते हैं, हमने कहा रास्ते में ही बोल दिया था भाई कि यार भूख लग रही है, फटाफट लंच लगवा देना। हमने कहा ठीक है भाई, अब पहुँचो, आपको कपड़े भी नहीं चेंज करने देंगे, लंच दे देंगे। और अंदर तैयार है। तो चलिए पहले थोड़ा लंच करते हैं, फिर आपके खाने के दर्शन करवा दूंगा कि कैसा देखो क्वालिटी। आपको तो घर बैठे जज कर लेना कि मैं जो कह रहा हूँ सही में फ्रूटफुल है या नहीं है, सही में वैल्यूएबल है या नहीं है। ठीक है। तो ये हमें खाना अभी हमारी स्पेशल फरमाइश पे हम दोनों को सेपरेटली प्रोवाइड कराया गया है। 2 प्लेट इनमें सलाद है, दही है, सब्जी, दाल, रोटी, चावल। तो नॉट बैड, ठीक है। अब हम खाना शुरू करेंगे। मैम की शक्ल देखो, यस कि यार खाने दो बस। चलिए स्टार्ट करते हैं।
2 बार ले चुके हैं खाना और मुझे भुक्कड़ कह रहे थे ये। दाल लिए, चावल तो ना लिया, रोटी दी है, दाल ली है इन्होंने दोबारा से, और सब्जी भी ली है इन्होंने दोबारा से। तुम्हारे पेट में दर्द हो रहा है फिर? मुझे भुक्कड़ बोल रहा था ना। अपनी प्लेट देखो पहले। मैंने तो फिनिश कर दिया। हम आराम से खाते हैं। जी नहीं, आप ज्यादा खाते हो। हम करने जा रहे हैं राफ्टिंग और इसको लग रहा है डर। और वैसे भी ना लगे तो लगना चाहिए, क्योंकि ये मेरे साथ जा रही है और जो मेरे साथ गया है सबको पता है कि भाई क्या होता है, पंकज क्या चीज़ है। तो आज इन्हें भी पता चल जाएगा कि क्या होता है राफ्टिंग का एक्सपीरियंस मेरे साथ। तो बाकी आपको वीडियो में दिखी जाएगा, ठीक है। फाइनली हम राफ्ट के पास पहुंच गए हैं, राइट। तो जो भागते हुए जा रहा है, एक्चुअली इसकी बेल्ट मैं बेल्ट नहीं लाया था, और हाउ स्वीट ही इज़। किसने कहा भैया ये लो मेरी बेल्ट ले लो आप, मैं चला लूँगा, राइट। तो उसने कहा जब तक आप राफ्टिंग करके आते हो कोई नहीं भैया। ही सो स्वीट। 3 टाइम लाउडली गंगा मैया की थैंक यू। सो गाइस हमारा नेक्स्ट रैपिड आ रहा है रोलर कोस्टर। सो आप लोग तैयार हो जाए, अच्छे से चलाने की कोशिश। सो गाइस रैपिड में बातें नहीं प्लीज, अगर आप चिल्लाओगे मैं कुछ बोलूंगा सुन नहीं पाओगे। उसमें क्या होता है, अगर आप चिल्ला रहे होते सारा जाएगा अंदर। सो प्लीज कीप क्वाइट गाइस, गेट रेडी नाउ, फॉरवर्ड अगेन, रेडी टू फाइट गाइस, कम ऑन guys, come on together everyone, together. Come on, sink में guys, sink में, come on. Come on guys, come on. Right second चलाओ, come on. Come on guys, hurry up. Come on guys, come on, right second. Come on guys, right second or third person, come on. Come on guys, come on, hurry up. छोड़ो। दोनों लेग को फ्री करो, नहीं तो दोनों पे आएगा। दूसरे वाले को फ्री करो। ओके स्टॉप एवरीवन, स्टॉप, रिलैक्स, स्टॉप। ओके 3 टाइम लाउडली गंगा मैया की कैसा लगा रोलर कोस्टर? सो गाइस आपका दोनों लोगों का रुक रहा है रैपिड में, आपका ज़्यादा रुक रहा है। अभी जो रैपिड आएगा डॉल्फिन उसमें थोड़ा सा फास्ट चाहिए, रुकना नहीं है जब तक मैं बोलूँगा नहीं। आपका हवा में भी चल रहा है बट हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, मूवमेंट मिल रहा है ना हम लोगों को। रुकेंगे तो क्या होता है, आप एक तो इनसाइड आ जाओगे, आप सबसे पहले बाहर गिर जाओ, ठीक है। ओके स्टॉप, रिलैक्स, स्टॉप। पाँव को लॉक कर लो। नेक्स्ट रैपिड है क्लब हाउस। सो गाइस गेट रेडी नाउ, फॉरवर्ड फास्ट, कम ऑन। अगर मजे कर रहे हैं तो खींच के लो जरा। कम ऑन, फास्ट रोइंग। Come on guys, come on.
Yes, you can do it. You can do it. You can do it. Come on. Come on, guys. Woo, come on. Come on, guys. Come on. Hurry up. Hurry up, guys. Woo, come on. Come on. Okay, stop, everyone. Relax, team. Stop. Woo. One, two, three. अरे पिकअप नहीं होता है। पिकअप नहीं, वो पता है फ्लिप होगा भी नहीं। चलो 1 2 3 गो गो गो, जल्दी करो, पता आ रहा है। आराम से आराम से। इधर की तरफ फेस, इधर की तरफ, पाँव को क्लोज करो, ठीक है। इजी इजी इजी। पीछे पीछे पीछे, थोड़ा पीछे हो जाओ। पीछे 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 पीछे। ओके चलो 1 2 1 ला रहा हूँ पूरा। हाँ सर 1 2 प्रेस करो, प्रेस करो, देन नीचे करिए। हाँ बॉडी उठा, हाँ बॉडी उठा, ठीक है ठीक है। इजी इजी इजी। Love you too. 1 2 3 गंगा मैया की जय। जोर से बोलो, गंगा मैया की हिप हिप हुर्रे। अब तो मेरी भी नहीं निकल रही भाई। मैं एक बार बोलना, ये हमारे ट्रेनर। हमारा चैनल है भंडारी, अभी वीकेंड ब्लॉगर। तो क्या नाम है भाई आपका? मेरा नाम है विनोद भंडारी। विनोद भंडारी भाई है। पहाड़ी भाई कहाँ के? पहाड़ी पहाड़ी को पहाड़ी का। मैं टेरी। अच्छा डेरी बस एक और भाई फ्रेंड है हमारे डेरी के, आप पहाड़ी के। कैसा रहा भाई? पीछे दिखा दो एक्सपीरियंस कैसा रहा भाई? कैसा रहा एक्सपीरियंस? इधर भी है एक्सपीरियंस रहा भाई के साथ? कुदार है ना वहाँ पे, वो रहे हो खड़े, वो रहे ना। आज बहुत मज़ा आया, फर्स्ट टाइम। आज बहुत मज़ा आया फर्स्ट टाइम राफ्टिंग कर कर। आज हमने इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया हनीमून मनाना वीकेंड। एंड हमारी फर्स्ट वीडियो है वीकेंड ब्लॉगर के नाम से। और जो हमारी ये रिपोर्ट सब क्लिफ जंपिंग करने के दौरान हम करके आ गए हैं, तब कोई रिकॉर्ड नहीं कर पाया, फ़ोन बैग में था अभी निकाला है। अब हम मैगी खाने वाले हैं गर्मा गर्म, क्योंकि हम आ गए हैं मैगी पॉइंट पे, ठीक है, क्योंकि बहुत ठंड लग रही है और बहुत ठंडी हवा चल रही है यहाँ पर। देख सकते हो आप पीछे इनकी हालत क्या हो रही है। ठंड में अच्छी खासी जैकेट पहन रहा था, इतना जैकेट के लिए बना दी थी। और अब छुट्टी वुट्टी गोल। चलो सो मिलते हैं आगे। कि आप भी आए, तब आए। और यहाँ से मैगी खा के हम जाएंगे अपने कैंप में और वहाँ पे थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, क्योंकि ठंड लग गई है। और फिर देखते हैं शाम को क्या करते हैं। यहाँ के ट्रेनर भी बहुत अच्छे हैं, तो बहुत सैल्यूट अच्छा है इन एक्सपीरियंस ट्रेनर रहा, को, जो ये अपनी इतने रिस्क के साथ सबको सपोर्ट करते हैं, गाइड करते हैं, हेल्प करते हैं और सिखाते हैं। सबके लिए लाइफ में एक एडवेंचर्स पैदा करते हैं कि यस, अगर वो ना हो तो ये कोई एडवेंचर के बेनिफिट को उठा ही नहीं पाएगा। तो आई होप आप सब आए यहाँ पे, राफ्टिंग जरूर करें। राफ्टिंग के बिना ऋषिकेश अधूरा है। ये है गाइस यहाँ पे मैगी पॉइंट, ये देख सकते हो आप, यहाँ पर जगह जगह पे मैगी बन रही है। वो हमारे टीम मेंबर कूद रहे हैं
तो देख सकते हैं आप वहाँ पर जो हमारी मतलब बोट में थे। जल्दी खा लो, ठंडी हो जाएगी। ये देखो एक हमारे बुक्कड़ मैगी खा रहे हैं यहाँ पर अकेले अकेले, मुझे पूछा भी नहीं इन्होंने और अकेले अकेले खाने लग रहे हैं। आप देखो पूछ रहे हैं। तो भाई हम राफ्टिंग करके आ चुके हैं और ये मैडम बहुत मजा आया है। पहला एक्सपीरियंस इधर ही है। कहाँ जा रहे हो? भूल गए कहाँ क्या? है हमारा रास्ता? वो रहा मैजिक कैंप। अच्छा ओ पूरे भीगे हुए हैं और ठंड में ठंडे पानी का जो घर में ठंड का मजा, ठंडे पानी का जो घर में हम गीजर से करते थे। गैस हाँ ये रहा रास्ता कहाँ से? शॉर्टकट, ये रहा एक गेट से। अब हम ले लिया था।